डॉक्टर काजी अंसर अली हेयर विद द 22nd रेमेडी फॉर कफ, विंटर एंड कफ। ये सीज़न चल रहा है। आज की जो रेमेडी है इसका सिम्टम्स कुछ ऐसे रहते हैं कि आपका नोज़ ब्लॉक रहता है, नोज़ के अंदर म्यूकस जमा रहता है और वो येलोइश या ग्रीनिश कलर का और सेमी लिक्विड टाइप हार्ड किस्म का होता है वो, और वो स्ट्रिंगी होता है, तार बनाता है। वो जब थूक आप बलगम फेंकते हैं ज़मीन पर तो जम सा जाता है, उसको पानी से बहाना पड़ता है आपके वॉश बेसिन के अंदर। और इसमें गले का जो थ्रॉट है वो पेनफुल रहता है। कफ जो होती है बड़ी हार्ड किस्म की आती है, उसके साथ जो बलगम आता है बड़ा चिपका हुआ गले के अंदर चिपक जाता है थ्रॉट इरिटेशन के साथ। और जो चेस्ट है उसके अंदर भी कंजेशन और नोज ब्लॉकेट। रात को बच्चे सोते हैं तो नाक बंद हो जाता है। उसका जो बलगम रहता है बड़ा फीटेड किस्म का, उसमें स्मेल रहती है, आपको अपनी ही स्मेल बलगम की महसूस होती है। ठीक है, तो एक रेमेडी है कैली बैकरम। कैली बैकरम को सुबह दोपहर शाम 30% यूज़ करें। लामट